बड़े बड़े कारखाने जवाहरलाल नेहरू जी के टाइम पे बने टाटा ने अच्छे खासे कारखाने बनाए कभी उन्होंने बदनामी नहीं ली अब मोदी जी के जमाने में सब तरफ जो सरकारी जमीन है सरकारी कारखाने हैं वो बेच रहे हैं। वो लूट रहे हैं उनको लॉस में ला रहे हैं और लॉस में लाके आदानी को दे दे रहे एयरपोर्ट दे रहे पोर्ट दे रहे हैं। पुराने कारखाने उसको रिजिनोवेट करने के बजाय उनको सस्ते दाम में दे जा रहे हैं इससे नौकरियां कम हो रही हैं और घट रहे नौकरियां और ये प्राइवेट नौकरियां मजदूरी करने की नौकरियां ये बढ़ रहे हैं और कायम नौकरियां घट रहे हैं मैं आपसे निवेदन करूंगा किसानों का कर्ज कभी मोदी जी ने माफ नहीं किया लेकिन अपने 20-25 दोस्तों का कर्ज उन्होंने माफ कर दिया वो भी कितना मालूम है आपको मालूम है 16 लाख करोड़ रुपए कर्ज अमीरों का उन्होंने माफ कर दिया शेव, कितना शेव। कितना भाई बोलो सोलह लाख करोड़ बैंकों से जो कर्जा लिए थे अमीर लोग उनको उन्होंने माफ कर दिया और गरीब किसान मजदूर अगर लोन लेता है उसी के लिए उसको उसका खेत ऑक्शन करते हैं घर ऑक्शन करते हैं कार ऑक्शन करते हैं ऑटो रिक्शा ऑक्शन करते हैं अरे ये गरीबों के लिए आप करते हो उस अमीर को सोलह लाख का फायदा करके देते हो आपको शर्म आना चाहिए और एक तरफ देशभक्ति की बात करते हो एक तरफ गरीबों की बात करके लोगों को फंसाते हो क्या बोलते हैं सबका साथ सबका विकास अरे बाबा तुम आने के बाद तो सबका साथ तो लिए लेकिन सबका सत्यानाश कर दिए लोगों को तो बोले तो पंद्रह लाख नौकरी दिए पंद्रह लाख नौकरी दो करोड़ नौकरी दिया दो करोड़ नौकरी हर साल लेने का वायदा किए थे नहीं मिला पंद्रह पंद्रह लाख मैं बाहर से काला धन निकालूंगा लाकर आपके जॉब में डालूंगा डाले आपके जॉब में नहीं, नहीं।, नहीं भाई आपको आया होगा, क्योंकि बॉम्बे के लोगों को डरता है वो दिया होगा ना नहीं, नहीं। दिया वो भी वो भी झूठ अब किसानों को बोला तुम्हारी आमदनी में दुप्पट कर दूंगा कर दिया आपकी आमदनी दुप्पट मैं महिलाओं को